अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स, कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? तो आज हमारा लेक्चर 7 है जो कि है एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम। ठीक हो गया। तो यहाँ पर आप लोग डायग्राम देख लें। यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ चीज़ों की निशानदेही कर देती हूँ। इसको हम एक्सप्लेनेशन से आगे पढ़ते हैं। यहाँ पर देखें, ये हमारा पूरा जो है ये रेस्पिरेटरी सिस्टम का डायग्राम बनाया गया है। इसमें फ़र्स्ट देखें, यहाँ पर ये नेज़ल कैविटी आ जाती है, ठीक है, ये वाली। इसके बाद नॉस्ट्रल्स देख लें, ये जो हमारे नाक की नथलियाँ होती हैं इनको कहते हैं। सॉफ्ट प्लेट हो गई, ठीक हो गया। इसके अलावा हार्ड प्लेट ये नीचे आ जाती है। ऑरल कैविटी देख लें, ठीक है, लेरनेक्स हो गया। इसके बाद ट्रैकिया, ये जो एक लंबी सी नाली आ रही है इसको ट्रैकिया कहते हैं, ठीक है। कैरिना ऑफ ट्रैकिया यानी कि ये जो एंड होता है इसको कहते हैं राइट मेन ब्रोंकस। तो यहाँ पर देखें, ये राइट साइड का जो लंग है, ठीक है, ये राइट साइड का लंग है, इसके ऊपर आ जाता है राइट मेन ब्रोंकस। इसके अलावा ये सारा जो है ये इसको फिरनेक्स कहते हैं। इसमें क्या क्या चीज़ आती हैं? फ्रेंजियल टॉन्सिल्स, नेजोफ्रेनिक्स एंड ओरोफिरनिक्स, ठीक है। ये तीन चीज़ें जो है ये किस में आ जाती हैं? फिरनिक्स में आ जाती हैं। इसके बाद यहाँ पर टंग आ गई, फिर एपिग्लोटस आ गया, ईज़ोफेगस आ गया, ठीक है। इसके बाद ये लेफ़्ट मेन ब्रोंकस है क्योंकि यहाँ पर जो है लेफ़्ट लंग है, ठीक हो गया। एंड ये जो है ब्रोंकाई, ये फिर हम आगे डिटेल से पढ़ेंगे। ये जो छोटे छोटे आगे मज़ीद इसमें है ना, इसको ब्रोंकाई कहते हैं। तो यहाँ पर देख लें, ये आपका डायाफ्रेम है, ठीक है। ये आगे हम लोग पढ़ेंगे, काफ़ी जगह पर इसका लफ्ज़ इस्तेमाल होगा, तो यहीं पर आप लोग देख लें कि आपके फेफड़ों की निचली जो जगह होती है उसको डायाफ्रेम कहते हैं, ठीक हो गया। अब इसको 1 बाय 1 हम आगे एक्सप्लेनेशन से पढ़ते हैं। जी, व्हाट इज़ रेस्पिरेशन? बेसिकली रेस्पिरेशन कहते किसे हैं? रेस्पिरेशन इज़ द बायोलॉजिकल प्रोसेस बाय विच लिविंग ऑर्गेनिजम्स टेक इन ऑक्सीजन फ्रॉम द इन्वायरमेंट एंड रिलीज कार्बन डाइऑक्साइड एज अ वेस्ट प्रोडक्ट। इट इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर ब्रीथिंग। जी, तो सांस लेने का जो एक हमारा अमल होता है जिसके ज़रिए जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, मतलब सिर्फ इंसान नहीं बल्कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं वो अपने अंदर जो है ऑक्सीजन ले जाते हैं फ़िज़ा से, ठीक है, एनवायरनमेंट से, और अपने अंदर से बाहर जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ करते हैं एज अ वेस्ट प्रोडक्ट, ठीक है, ज़ायाशुदा मादा के तौर पर। तो ये जो एक प्रोसेस होता है कि आपने ऑक्सीजन को अंदर ले जाना है और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालना है, किसी भी जानदार के अंदर जो ये एक प्रोसेस होता है, प्रोसीजर होता है, उसको रेस्पिरेशन कहते हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने मुझे थोड़ा सा बताना है कि प्लांट्स के हवाले से आप लोगों ने मुझे बताना है कि प्लांट्स के अंदर जो है ये रेस्पिरेशन कैसे होती है, मतलब उसके अंदर वो इनहेल क्या करते हैं और एक्सहेल क्या करते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है वो भी लिविंग थिंग्स हैं, ठीक है। जो भी चीज़ ग्रो करती है चाहे या जगह तब्दील करती है तो वो लिविंग थिंग होती है। तो ये जगह तब्दील तो नहीं करते पौधे, लेकिन ग्रो तो करते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों ने मुझे बताना है कि पौधे जो है वो इनहेल क्या करते हैं और एक्सहेल क्या करते हैं। जैसे हम लोग ऑक्सीजन इनहेल करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो एक्सहेल करते हैं। जी, कंपोनेंट्स की अगर हम बात की जाए तो इसके मेन कंपोनेंट्स कौन कौन से होते हैं? इसमें लंग्स आ जाता है, फिरनेक्स आ जाता है, लेरनेक्स आ जाता है, ट्रैकिया एंड ब्रोंकियल ट्री आ जाता है, ठीक हो गया। अगर इसके फंक्शंस की बात करें तो ज़ाहिर एक्सचेंज ऑफ गैसेज है। अब ज़ाहिर है कार्बन डाइऑक्साइड भी गैस है, ऑक्सीजन भी गैस है, तो ये जो है ये गैसेज जो हैं वो एक्सचेंज हो रही हैं, ठीक है। ये एक्सचेंज ऑफ गैसेज इसका फंक्शन है। और साउंड प्रोडक्शन जो हम लोग बोलते हैं, ये सब कुछ किसकी वजह से होता है? ये इसी हवा के रद्दोबदल और इसी चीज़ से ही होता है, ठीक हो गया। जी, प्रोसेसेस ऑफ रेस्पिरेशन, इसमें फ़र्स्ट देख लें आप लोगों का है, यहाँ पर ये इनहेल कर रहा है, ठीक है, इसको इनहेलेशन कहेंगे, और ये एक्सेलेशन है, ठीक है। इनहेल करता है, यहाँ से देखें इसकी बैली जो है वो बाहर की तरफ निकल आ जाती है। मतलब अभी भी आप लोग सांस अंदर की तरफ खींचें तो आपका क्या होगा कि आपका पेट जो है, आपकी जो बैली है वो बाहर निकल आएगी, ठीक हो गया। इसी तरह से अगर आप एक्सेल करेंगे तो फिर देखें यहाँ पर आपकी बैली जो है, यानी कि आप सांस को जब बाहर निकालेंगे अपने मुंह से या नाक से, तो आपकी बैली, आपका पेट क्या होगा, वो थोड़ा सा पीछे चला जाएगा, यानी कि सुकड़ जाएगा, ठीक हो गया। तो ये दो पिक्चर्स आप लोगों ने याद रखनी है, इनको आगे एक्सप्लेनेशन से पढ़ते हैं। जी, इनहेलेशन, ये इसको इंस्पायरेशन भी कहते हैं, इनहेलेशन भी कहते हैं, ये दोनों नाम आप लोगों ने याद रखने हैं। एमसीक्यूज़ में कोई भी नाम आ सकता है, ठीक है। ड्यूरिंग इनहेलेशन के दौरान द डायाफ्रेम कॉन्ट्रैक्ट्स एंड मूव्स डाउनवर्ड, ठीक है। जब आप इनहेल करते हैं, जब आप अपने अंदर सांस लेकर जाते हैं, तो जो आपका डायाफ्रेम है, मैंने पीछे आप लोगों को डायाफ्रेम दिखाया है, ठीक है, ये लास्ट वाला जो है डायाफ्रेम क्या करता है आप लोगों का कि वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, सिकुड़ जाता है और पीछे की तरफ चला जाता है, ठीक हो गया। वाइल द इंटरकोस्टल मसल्स बिटवीन द रिब्स एक्सपेंड द चेस्ट कैविटीज, लेकिन जो हमारे मसल्स होते हैं
हमारे जो रिब्स के दरमियान मसल्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो हमारी चेस्ट जो है उसको एक्सपेंड कर देते हैं, मतलब हमारी छाती जो है वो फूल जाती है। दिस एक्सपेंशन इंक्रीज द वॉल्यूम ऑफ द लंग्स एंड रिड्यूस द एयर प्रेशर इनसाइड देम। तो इसकी वजह से क्या होता है कि हमारी जो लंग्स है उनका वॉल्यूम बढ़ जाता है और जो हवा का प्रेशर होता है वो कम हो जाता है। एज अ रिजल्ट एयर फ्रॉम द इन्वायरमेंट इज़ ड्रॉन इनटू द लंग्स, जिसकी वजह से जो हवा फ़िज़ा में होती है वो फ़िज़ा से हम लोग कहाँ ड्रा कर देते हैं, हमारे लंग्स के अंदर, हमारे फेफड़ों के अंदर चली जाती है। मूविंग फ्रॉम एन एरिया ऑफ हाई प्रेशर आउटसाइड द बॉडी टू एन एरिया ऑफ लो प्रेशर इनसाइड द लंग्स, ठीक है। तो ज़ाहिर है हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ हवा मूव करती है। हाई प्रेशर बाहर होता है, बाहर इतनी ऑक्सीजन है, इतनी हवा है, ठीक है, तो उसमें से कुछ ना कुछ अमाउंट जो है हम अपने अंदर ले जाते हैं लो प्रेशर में, और लो प्रेशर कहाँ होता है, हमारे लंग्स के अंदर, हमारे फेफड़ों के अंदर, ठीक हो गया। नेक्स्ट है एक्सेलेशन, जिसको एक्सपायरेशन भी कहते हैं। एक्सेलेशन इज़ द प्रोसेस ऑफ एक्सपेलिंग एयर फ्रॉम द लंग्स। तो ये हमारे जो लंग्स है, हमारे फेफड़े जो हैं, वहाँ से हवा को बाहर खारिज करना, ठीक है, बाहर धकेलना, बाहर निकालना, ठीक हो गया। इसको एक्सपायरेशन या एक्सेलेशन कहते हैं। इट जनरली इन्वॉल्व्स द रिलैक्सेशन ऑफ द डायफ्रेम एंड इंटरकोस्टल मसल्स। तो यानी कि इसमें जो है हमारा जो डायफ्रेम है और हमारे इंटरकोस्टल मसल्स जो हैं वो रिलैक्स करते हैं, विच रिड्यूसेस द वॉल्यूम ऑफ द चेस्ट कैविटी, जिसकी वजह से हमारी जो चेस्ट कैविटी है, हमारी जो छाती है वो नॉर्मल हो जाती है, ठीक है। यानी कि पहले तो फूली हुई थी ना, लेकिन अब क्या है, नॉर्मल होगी, क्योंकि उसमें से हवा जो है वो खारिज हो गई है बाहर की तरफ। दिस रिडक्शन इन वॉल्यूम इंक्रीजेज द एयर प्रेशर इनसाइड द लंग। इसकी वजह से जो है होता है, हवा का जो प्रेशर होता है वो हमारे लंग्स के अंदर कम हो जाता है, ठीक है। इस वजह से हमारा पेट भी पीछे की तरफ चला जाता है, हमारी छाती भी नॉर्मल हो जाती है, हमारा डायफ्रेम भी नॉर्मल हो जाता है, और हमारे मसल्स भी जो होते हैं, जो रिब्स के मसल्स होते हैं, पसलियों के मसल्स, वो भी नॉर्मल हो जाते हैं, ठीक हो गया। forcing the air rich in carbon dioxide to flow out of the lungs and into the environment। यानी कि वो जो हमारी कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो हवा में मिक्स होकर हमारे जिस्म से जो है बाहर चली जाती है। फेजेस ऑफ रेस्पिरेशन, जी रेस्पिरेशन को 3 फेजेस में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट पे अगर आप देख लें तो इसमें वेंटिलेशन और ब्रीथिंग इसको कहा जाता है, वेंटिलेशन या ब्रीथिंग, ठीक है। दिस फेज इन्वॉल्व्स द मैकेनिकल प्रोसेस ऑफ इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन, जो हम पीछे पढ़ चुके हैं, इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन। तो ये जो प्रोसेस होता है इनहेल करने का या एक्सहेल करने का, इसको वेंटिलेशन या ब्रीथिंग कहा जाता है। ये आप लोगों ने एमसीक्यूज याद रखना है, ठीक है। वेंटिलेशन इसी को ही कहते हैं जी। नंबर 2 पर आ जाता है एक्सटर्नल रेस्पिरेशन। दिस फेज अकर्स इन द लंग्स, यानी कि ये लंग्स के अंदर जो है ये वाला रेस्पिरेशन हो रही होती है, ठीक है, ये वाला मरला हो रहा होता है। ऑक्सीजन इन द इनहेल्ड एयर डिफ्यूजेस अक्रॉस द थिन वॉल्स ऑफ द एल्वेली, जो कि एयर सैक्स होती हैं, छोटी छोटी हवा की बोरियां होती हैं, इनटू द ब्लड स्ट्रीम। अब क्या होता है कि बाहर से जो हम हवा लेकर जा रहे होते हैं, यानी कि अपने सांस के ज़रिए जो हवा हम अंदर लेकर जाते हैं अपने फेफड़ों में, वहाँ से वो छोटी छोटी हवा की थैलियाँ होती हैं, उनके अंदर जो है वो मिक्स होती है और वहाँ से आगे जो है वो खून में शामिल हो जाती है, ठीक हो गया। वेयर इट बेंड्स टू हीमोग्लोबिन इन रेड ब्लड सेल्स फॉर ट्रांसपोर्ट टू बॉडी टिश्यूज़, जहाँ पर उस ब्लड के अंदर मिक्स होकर हीमोग्लोबिन जो कि हमारे रेड ब्लड सेल्स के अंदर मौजूद होता है उसके अंदर चला जाता है, और फिर वो रेड ब्लड सेल्स के ज़रिए जो है हमारी जितने भी बॉडी के टिश्यूज़ हैं वहाँ तक ऑक्सीजन पहुँचाते हैं, ये हीमोग्लोबिन जो है, ठीक हो गया। At the same time, carbon dioxide produced as a waste product in cells diffuse from the bloodstream into the alveoli to be exhaled। तो जिस तरह से कार्बन जो है ऑक्सीजन जो है वो अंदर गया है हीमोग्लोबिन के अंदर, रेड ब्लड सेल्स के अंदर, ताकि वो बॉडी के टिश्यूज़ तक पहुंचा सके, ठीक है। इसी तरह से जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है, उस खून के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो उन्हीं एल्वेली के ज़रिए जो है दोबारा फेफड़ों में आती है, फेफड़ों से जो है दोबारा वो हमारी बॉडी से एक्सहेल हो जाती है, यानी कि बाहर खारिज हो जाती है। थर्ड पर आ जाता है इंटरनल रेस्पिरेशन। इंटरनल रेस्पिरेशन, दिस फेज हैपन एट द सेलुलर लेवल इन बॉडी टिश्यूज़, यानी कि ये जो हमारे जो बॉडी के सेल्स होते हैं, जो हमारे बॉडी के टिश्यूज़ होते हैं, वहाँ पर ये रेस्पिरेशन हो रही होती है, ठीक है। ये अब फेफड़ों से आगे का मरला है। एक हमारा था मुंह से अंदर और बाहर निकलने का, उसको वेंटिलेशन या ब्रीथिंग कहते हैं। एक था एक्सटर्नल रेस्पिरेशन जो कि हमारे फेफड़ों में हो रही थी, और एक है इंटरनल रेस्पिरेशन जो कि हमारे फेफड़ों से आगे मज़ीद बॉडी टिश्यूज़ और सेल्स में हो रही है, ठीक है। ये थर्ड लेवल है। ऑक्सीजन रिच ब्लड कैरीड बाय आर्टरीज डिलीवर ऑक्सीजन टू सेल्स। तो ये जो ऑक्सीजन रिच ब्लड होती है ना, आर्टरीज,
ठीक है, वो ऑक्सीजन को लेकर सेल्स तक पहुंचाती हैं। जितनी भी ऑक्सीजन वाली आर्टरीज होती हैं वो ऑक्सीजन लेकर सेल्स तक पहुंचाती हैं। वेयर इट्स यूज्ड इन सेलुलर मेटाबॉलिज्म टू प्रोड्यूस एनर्जी, जहाँ पर वो सेलुलर मेटाबॉलिज्म होता है और फिर वहाँ से क्या होती है, हमारे बॉडी के लिए एनर्जी प्रोड्यूस की जाती है। ठीक हो गया। कार्बन डाइऑक्साइड अ वेस्ट प्रोडक्ट ऑफ मेटाबॉलिज्म, उस मेटाबॉलिज्म के प्रोसेस के बाद जो एक वेस्ट प्रोडक्ट होता है जिसको कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं, diffuses from the cells into the bloodstream and is transported back to the lungs to be exhaled। तो वहाँ पर जब एक प्रोसेस हो रहा होता है मेटाबॉलिज्म का, वहाँ से एनर्जी प्रोड्यूस होती है, तो ऑक्सीजन जो है वो मज़ीद आगे चली जाती है आपके टिश्यूज़ तक, आपके सेल्स तक। ठीक है, लेकिन वहाँ से जो कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होती है वो दोबारा उन्हीं सेल्स के ज़रिए जो आपके खून के अंदर आती है, और खून से दोबारा एल्वेली में आती है, एल्वेली से दोबारा हमारे लंग्स में आती है, और लंग्स से जो है वो दोबारा हमारी बॉडी से बाहर निकल जाती है। ठीक हो गया जी। रेस्पिरेटरी सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम कहते किसे हैं, ये जो पूरे जितने भी आपके ऑर्गन्स हैं इन सब को मिलाकर जो एक सिस्टम बनाया गया उसको रेस्पिरेटरी सिस्टम कहा जाता है। ठीक है, ये पिक्चर में जितने भी आपके ऑर्गन्स हैं ना, ये सारे मिलकर एक रेस्पिरेटरी सिस्टम बना रहे हैं। रेस्पिरेटरी सिस्टम, द रेस्पिरेटरी सिस्टम इज़ एन ऑर्गन सिस्टम दैट रिमूव्स कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम द ब्लड एंड रिप्लेस इट विद ऑक्सीजन। जी, तो वही बात है कि जो आपका एक ऐसा सिस्टम है, ऑर्गन्स को मिलाकर एक ऐसा सिस्टम बनाया गया है जो आपकी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन ले जाता है और वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड को हमारे खून से या हमारी बॉडी से जो है बाहर निकालता है। द ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम इंक्लूड, तो इंसानी जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसमें क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं, नोज़ एंड माउथ। ठीक है, सबसे पहले नाक या मुंह के ज़रिए हम लोग सांस लेते हैं। ठीक हो गया। एयर एंटर्स द बॉडी थ्रू द नॉस्ट्रल्स और माउथ, तो हमारे नाक या हमारे नाक के जो नत्थे होते हैं उनके ज़रिए या हमारे मुँह के ज़रिए हवा जो है वो हमारे जिस्म के अंदर जाती है। इफ़ इट एंटर्स थ्रू नॉस्ट्रल्स, यानी कि अगर वो नाक के ज़रिए अंदर जाती है, वेयर इट्स फिल्टर्ड ह्यूमिडिफाइड एंड वार्म बाय द नेज़ल कैविटी म्यूकस लाइन वॉल्स, तो हमारी जो नाक के अंदर बाल होते हैं, इसके अलावा हमारे नाक के अंदर गीला गीला सा मादा होता है जहाँ पर अगर, इसीलिए कहते हैं कि ज़्यादातर कोशिश किया करें नाक के ज़रिए सांस लिया करें मुंह के बजाय। ठीक है, क्योंकि हमारे नाक में जब हवा जाती है तो वहाँ से फ़िल्टर होकर हमारे बॉडी के अंदर जाती है। इसके अलावा वहाँ पर ह्यूमिडिफाई होता है, मतलब अगर गर्म है बाहर तो हमारे नाक में कुछ एक ऐसा अल्लाह पाक ने लिक्विड बनाया है जिससे अगर हवा बाहर की गर्म है और हमारा अंदर का बॉडी टेम्परेचर जो है उसके हिसाब से मेंटेन नहीं है। ठीक है, बाहर की हवा और अंदर की जो हवा है या अंदर का टेम्परेचर बॉडी का जो है वो सेम नहीं है, तो हमारे ये जो नाक के अंदर लिक्विड होता है ना, ये उस हवा को हमारे बॉडी टेम्परेचर के हिसाब से एडजस्ट करके फिर अंदर लंग्स में भेजती है। ठीक हो गया। और इसके अलावा फ़िल्टर करके अब नाक के अंदर ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम लोग सफाई करते हैं नाक की। ठीक है, वो किस वजह से होती है कि जो छोटे छोटे मटेरियल्स होते हैं जो हमें नज़र नहीं आ रहे होते हैं हमारी फ़िज़ा के अंदर, वो जो बाल मौजूद होते हैं नाक के अंदर वो उस चीज़ को फ़िल्टर करते हैं। मतलब वो जो डस्ट मटीरियल्स होते हैं ना, डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, उनको वो बाल रोक लेते हैं और बाल हवा जो होती है उसको साफ़ करके फिर अंदर भेजते हैं। ठीक हो गया जी। नेक्स्ट नंबर 2 पर आ जाता है फिरनिक्स, आल्सो नॉन एज द थ्रॉट, तो इसको थ्रॉट भी कहा जाता है, गला भी कहा जाता है। इट कनेक्ट्स द नेज़ल कैविटी एंड माउथ टू द लेनर्स, तो ये हमारी जो नेज़ल कैविटी, हमारी जो नाक की जो सुराख है, ठीक है, और हमारा जो मुंह है, इसको हमारे लिर्निक्स के साथ जो है कनेक्ट करता है। इट सर्व्स एज अ कॉमन पैसेज फॉर बोथ एयर एंड फूड, तो ये हमारे खुराक और हमारी हवा का एक ही पैसेज है, एक ही नाली इसको कहा जाता है, कॉमन पैसेज कहा जाता है। द लिर्निक्स, ठीक है, 3rd नंबर पर लिर्निक्स क्या है, ऑफन कॉल्ड द वॉइस बॉक्स, तो इसको आवाज़ का आला भी कहा जाता है, आवाज़ का डब्बा भी कहा जाता है। ठीक है, वॉइस बॉक्स इसको कहा जाता है। ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQs है कि विच ऑफ द फॉलोइंग इज कॉल्ड अ वॉइस बॉक्स, तो इसमें लिर्निक्स और फिरनिक्स ये आपस में मिक्स हो जाते हैं, तो लिर्निक्स जो है वो वॉइस बॉक्स है। ठीक हो गया। इट कंटेन्स वोकल कॉर्ड दैट वाइब्रेट टू प्रोड्यूस साउंड व्हेन एयर पासिस थ्रू, तो जब इसके अंदर वोकल कॉर्ड होते हैं, ठीक है, जब हमारी जो है हवा गुजरती है उसके पास से तो फिर वो साउंड प्रोड्यूस करती है। ठीक हो गया। द एपिग्लॉटस कवर्स द लिर्निक्स ड्यूरिंग स्वेलिंग टू प्रिवेंट फूड फ्रॉम एंटरिंग द रेस्पिरेटरी ट्रैक, तो उसमें 2 ट्रैक होते हैं, एक रेस्पिरेटरी और एक डाइजेस्टिव। ठीक है, तो जब हम खुराक लेते हैं ना, खुराक अपने अंदर लेकर जाते हैं, मुंह से निकलते हैं गले में, तो वो लिर्निक्स के ऊपर एपिग्लॉटस एक ढक्कन टाइप होता है जो कि लिर्निक्स के ऊपर आ जाता है जब हम लोग जो है
जब खुराक को हम इनहेल करते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से कि खुराक जो है ना वो हमारे रेस्पिरेटरी, हमारे सांस लेने वाले ट्रैक में, सांस लेने वाले रास्ते में ना चली जाए, ठीक है, वो बल्कि खुराक वाली नाली में जाए, सांस वाली नाली में ना जाए। ठीक हो गया। ट्रैकिया, इट इज़ द लॉन्ग यू शेप ट्यूब, तो ये यू शेप ट्यूब होती है। नॉर्मल लेंथ इज़ 11.8 सेंटीमीटर, तो ये इसकी लेंथ भी आप लोगों ने याद रखनी है, ठीक है। इसके 11.8 सेंटीमीटर है। कॉमनली नॉन एज द विंड पाइप, इसको विंड पाइप कहा जाता है। ये भी MCQs इंपॉर्टेंट है। ठीक हो गया। इट इज़ अ ट्यूब दैट कैरीज एयर फ्रॉम द लेरनेक्स इनटू द चेस्ट, यानी कि ये लेरनेक्स से नीचे हमारी छाती तक हवा लेकर जाती है। ठीक हो गया। द ट्रैकिया इज लाइंड विद सीलिया एंड म्यूकस टू हेल्प ट्रैप एंड एक्सपेल फॉरेन पार्टिकल्स, तो मतलब अगर कुछ ना कुछ हमारे नाक में जो है फिल्टर होकर नहीं गई कोई चीज़, ठीक है, और हमारी जो आगे मज़ीद नालियों में चली गई है, तो वो ट्रैकिया के अंदर जो है वहाँ पर जाकर वो जो पार्टिकल्स होते हैं वो उनकी सफाई होकर फिर वो हवा जो हमारे लंग्स तक जाती है। ब्रोंकी या ब्रोंकाई, द ट्रैकिया ब्रांचेस इनटू 2 ब्रोंकी, 1 लीडिंग इनटू ईच लंग, तो इसमें 2 ब्रोंकी होते हैं, ठीक है। एक जो है वो एक लंग में जाती है, एक फेफड़े में जाती है, ठीक है, 2 होती हैं, दोनों फेफड़ों के लिए अलग अलग होती हैं। दीज ब्रोंकी फर्दर डिवाइडेड इनटू स्मॉलर ब्रोंकियोल्स, ठीक है, तो ये मज़ीद आगे छोटे छोटे ब्रोंकियोल्स में जो है डिवाइड हो जाती है, नालियों में डिवाइड हो जाती है। विच कॉन्टीन्यू टू ब्रांच इनटू स्मॉलर एयरवेज, जिसके अंदर जो है मज़ीद छोटी छोटी जो है हवा की नालियाँ बनाई जाती हैं, ठीक है, ब्रोंकियोल्स के अंदर। जी नेक्स्ट, ब्रोंकियोल्स, दी स्मॉलर एयरवेज कॉन्टिन्यू टू ब्रांच विद इन द लंग्स एंड एवेंचुअली लीड टू टाइनी एयर सैक्स कॉल्ड एल्वेली, तो ये ब्रोंकियोल्स क्या करते हैं कि मज़ीद आगे छोटी छोटी नालियाँ बना लेते हैं, ठीक है, जैसे शाखें होती हैं इस तरह से इनकी आगे मज़ीद शाखें हो जाती हैं, और उन शाखों के अंदर जो है फिर छोटी छोटी बोरियाँ बन जाती हैं, छोटी छोटी जैसे बोरी होती है ना, गट्टू हो गया, ठीक है, तो इसी तरह से छोटी छोटी बोरियाँ बन जाती हैं जिनको एल्वेली कहते हैं। एल्वेली, दीज आर द प्राइमरी साइट्स ऑफ गैस एक्सचेंज, तो मतलब बेसिकली जो हमारी इंटरनल गैस जो है गैस एक्सचेंज हो रहा होता है हमारे लंग्स के अंदर, तो वो बेसिक जो एक चीज़ है वो एल्वेली है। ऑक्सीजन फ्रॉम द इनहेल्ड एयर डिफ्यूजेस अक्रॉस द थिन वॉल्स ऑफ द एल्वेली इनटू द ब्लड स्ट्रीम, यानी कि ये जो वॉल्स होती हैं एल्वेली की, वहाँ पर जो है ऑक्सीजन जो एक्सचेंज होती है, ठीक है, वहाँ से अंदर जाती है आपके खून के अंदर, ब्लड स्ट्रीम के अंदर, वाइल कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम द ब्लड स्ट्रीम डिफ्यूजेज इनटू एल्वेली टू बी एक्सेल्ड, तो फिर वहीं से जो है कार्बन डाइऑक्साइड जो है आपकी एल्वेली की दीवारों से ब्लड स्ट्रीम से गुजरती हुई एल्वेली में आती है, और एल्वेली से जो है वो फिर हम लोग बाहर एक्सेल कर देते हैं, बाहर निकाल देते हैं। अ पर्सन हैज़ 400 मिलियन एल्वेली पर लंग, तो एक लंग के अंदर, एक फेफड़े के अंदर जो है 400 मिलियन एल्वेली मौजूद हैं एक नॉर्मल पर्सन के अंदर। ठीक हो गया। लंग्स, 2 स्पॉन्जी ऑर्गन्स लोकेटेड इन द चेस्ट, 2 स्पॉन्जी किस्म के ऑर्गन्स होते हैं जो कि हमारे चेस्ट में, हमारे सीने में मौजूद होते हैं। दे हाउस द ब्रोंकी, तो ये किस किस चीज़ से मिलकर बने होते हैं? ब्रोंकी, ब्रोंक्योल्स एंड एल्वेली, तो ये इन चीज़ों से मिलकर बने होते हैं, ये उनका घर होता है। ठीक है। द राइट लंग हैज़ 3 लोब्स, तो राइट लंग के अंदर 3 लोब्स होते हैं, वाइल द लेफ्ट लंग हैज़ 2 लोब्स, 2 टू एकोमोडेट स्पेस फॉर द हार्ट, तो जो राइट साइड वाला होता है उसमें 2 लोब्स होते हैं ताकि आपके जो दिल है ना, दिल की थोड़ी सी जगह बन जाए। तो ये भी MCQs आप लोगों ने याद रखना है कि राइट के कितने होते हैं? 3 लोब्स होते हैं, और लेफ़्ट के कितने होते हैं? 2 लोब्स होते हैं। द लंग्स टुगेदर वेट अप्रॉक्सीमेटली 1.3 kg, तो इनका टोटल वज़न दोनों लंग्स का 1.3 kg होती है नॉर्मल पर्सन के अंदर। डायफ्रेम, अ डोम शेप मसल दैट सेपरेट्स द चेस्ट कैविटी फ्रॉम द एब्डोमिनल कैविटी, तो एक ऐसा डोम शेप जैसे गुंबद नुमा एक ऐसी शक्ल होती है जो आपकी चेस्ट को आपके एब्डोमिनल पार्ट से जो है वो सेपरेट करती है, अलग करती है। कंट्रैक्शन ऑफ द डायफ्रेम ड्यूरिंग इनहेलेशन इंक्रीज द वॉल्यूम ऑफ द चेस्ट कैविटी, यानी कि जब आप अपने डायफ्रेम को कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो उस टाइम इनहेलेशन का प्रोसेस होता है, और उसमें क्या होता है, आपका जो चेस्ट की जो होती है कैविटी, आपका जो चेस्ट होती है वो क्या होती है, इंक्रीज़ हो जाती है। अलाउइंग एयर टू बी ड्रॉन इन टू द लंग्स, कि आपकी जो हवा है वो आपके फेफड़ों तक चली जाए, फेफड़ों में जो है ये जगह बनाती है।
अपॉन एक्सेलेशन कि जब हम बाहर हवा को खारिज कर रहे होते हैं, द डायाफ्राम रिलैक्सेस एंड रिड्यूसेस टू इट्स डोम लाइक शेप, तो जो उस टाइम जो है डायाफ्राम रिलैक्स हो जाता है और अपनी जो गुम्मद शक्ल होती है उसमें वापस आ जाता है, क्योंकि उस टाइम जो है हवा हमारे फेफड़ों से बाहर खारिज हो चुकी होती है। इंटरकॉस्टल मसल्स, तो इंटरकॉस्टल मसल्स कौन से होते हैं? मसल्स बिटवीन द रिब्स असिस्ट इन एक्सपेंडिंग एंड कॉन्ट्रैक्टिंग द चेस्ट ड्यूरिंग ब्रीथिंग। तो इंटरकॉस्टल मसल्स जो होते हैं आप लोगों की जो रिब्स होती हैं उनको बताते हैं कि किस टाइम आप लोगों ने जी फैलना है और किस टाइम सिकुड़ना है, क्योंकि आप लोगों की जो ब्रीथिंग का प्रोसेस होता है उसमें आपके काफ़ी अज़ा जो होते हैं वो सिकुड़ रहे होते हैं और फैल रहे होते हैं, ठीक है जी। प्लूरा, इट इज़ अ थिन लेयर ऑफ टिश्यूज़ दैट कवर्स द लंग्स एंड द इंटीरियर वॉल्स ऑफ द चेस्ट। तो ये जो प्लूरा है बेसिकली ये आउटर कवरिंग ऑफ लंग्स कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ है, प्लूरा के बारे में अक्सर एमसीक्यूज़ पूछा जाता है। तो ये जो हमारे लंग्स के बाहर और अंदर की तरफ जो इंटीरियर कवरिंग है ना, एक दीवार सी बनाई गई है, उसको प्लूरा कहते हैं। अ डबल लेयर मेम्ब्रेन दैट सराउंड्स ईच लंग लाइन एंड लाइन्स द चेस्ट कैविटी, ठीक है। तो ये वही बात है, ये आउटर कवरिंग कहलाती है। द प्लूरा प्रोड्यूस अ फ्लूइड दैट रिड्यूसेस फ्रिक्शन एज द लंग्स एक्सपेंड एंड कॉन्ट्रैक्ट। तो जब एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन का एक प्रोसेस होता है उस टाइम ये एक ऐसा फ्लूइड खारिज करती है जिसकी वजह से हमारी जो लंग्स हैं उनके अंदर फ्रिक्शन प्रोड्यूस नहीं होती, उनमें किसी किस्म की चोट या रगड़ या ऐसा कुछ भी नहीं होता जी। फंक्शन ऑफ लंग्स, ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों ने याद रखने हैं। टोटल लंग कैपेसिटी TLC इज़ द मैक्सिमम अमाउंट ऑफ एयर दैट लंग्स कैन टेक फ्रॉम आफ्टर ए मैक्सिमम इनलेशन, यानी कि आपकी लंग्स, आपके फेफड़े जो हैं वो कितनी ज़्यादा मिकदार अपने अंदर लेकर जा सकते हैं, ठीक हो गया। एक लंबी सांस लेने के बाद आपके फेफड़े कितनी ज़्यादा अमाउंट हवा की अपने अंदर ले जाते हैं, ये TLC कहलाती है, टोटल लंग कैपेसिटी कहलाती है। यूजुअली बिटवीन 4 to 6 लीटर्स, इट इज़ द सम ऑफ वाइटल कैपेसिटी एंड रेजिडुअल वॉल्यूम। तो मैक्सिमम जो है आपके जो फेफड़े होते हैं, आपके जो लंग्स होते हैं वो 4 से 6 लीटर जो है हवा अपने अंदर लेकर जा सकते हैं। और ये जो TLC होता है ये सम होता है वाइटल कैपेसिटी एंड रेजिडुअल वॉल्यूम का। ये आगे हम पढ़ते हैं, वाइटल कैपेसिटी किसे कहते हैं? इट इज़ द मैक्सिमम अमाउंट ऑफ एयर दैट कैन बी एक्सेल्ड आफ्टर अ मैक्सिमम इनहेलेशन, कि आपने कितनी ज़्यादा से ज़्यादा हवा आप अपने अंदर लेकर गए हैं, उसके बाद आप कितनी ज़्यादा हवा आप अपने उन फेफड़ों से बाहर निकालेंगे, ठीक है। पहले था TLC कि आप कितनी हवा जो है हवा कितनी एयर जो है कितनी मैक्सिमम एयर अपने लंग्स के अंदर लेकर गए हैं, उसको TLC कहा जाता है। और फिर है जी आप कितनी मैक्सिमम हवा अपने लंग्स से बाहर खारिज कर रहे हैं, ठीक है, इसको वाइटल कैपेसिटी कहा जाता है। अंदर ले जाना TLC टोटल लंग कैपेसिटी, और हवा को बाहर खारिज करना मैक्सिमम अमाउंट ऑफ एयर को खारिज करना उसको वाइटल कैपेसिटी कहा जाता है जी। अंदर कितनी लेकर गए थे? 4 to 6 लीटर्स। आप बाहर कितनी निकाल रहे हैं? 3 to 5 लीटर, मतलब 1 लीटर जो है मैक्सिमम वो आप लोगों का अंदर ही अंदर रह गया जी। रेजिडुअल वॉल्यूम, रेजिडेंसी किसे कहते हैं? किसी चीज़ की रिहाइश को, ठीक है। तो रेजिडुअल वॉल्यूम यानी कि आपके अंदर कितनी हवा रह गई है। द अमाउंट ऑफ एयर दैट रिमेन्स इन द लंग्स आफ्टर मैक्सिमम एक्सेलेशन, कि आपने ज़्यादा से ज़्यादा हवा निकाली, ठीक है, उसको कहा हम लोगों ने वाइटल कैपेसिटी। तो अब वाइटल कैपेसिटी के बाद आप लोगों की कितनी हवा जो है फेफड़ों के अंदर लंग्स के अंदर रह गई है उसको कहा जाता है रेजिडुअल वॉल्यूम। इट रेंजेस बिटवीन 1 to 1.2 लीटर, यानी कि 1 से 1.2 लीटर जो है मैक्सिमम एक नॉर्मल इंसान के अंदर जो है वो हवा फेफड़ों के अंदर ही रह जाती है। टाइडल वॉल्यूम TV इसको कहा जाता है। टाइडल वॉल्यूम इज़ द अमाउंट ऑफ एयर वी ब्रीथ इन एंड आउट ऑफ द लंग्स विद ईच ब्रीथ ड्यूरिंग नॉर्मल ब्रीथिंग, मतलब हम नॉर्मल कोई काम नहीं कर रहे, कुछ नहीं कर रहे, आराम से बैठे हैं या आराम से लेटे हुए हैं, तो उस टाइम आप कितनी हवा अपने अंदर और बाहर लेकर जाते हैं, इसको टाइडल वॉल्यूम कहा जाता है। इट्स द वॉल्यूम ऑफ एयर इन वन ब्रीथ, यानी कि एक सांस में आप कितनी हवा अंदर लेकर गए हैं बाहर लेकर आए हैं, ठीक है। इट्स नॉर्मल वैल्यू इज़ 500 ml या 0.5 लीटर। आप कह सकते हैं कि 500 मिलीलीटर या 0.5 लीटर जो है वो एक रेस्ट के दौरान आपका टाइडल वॉल्यूम है, ठीक हो गया। द इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम IRV इज़ द अमाउंट ऑफ एयर दैट कैन बी टेकन इनटू द लंग्स अपॉन फोर्स इंस्पायरेशन, यानी कि आपने ज़बरदस्ती जो है
आपने ज़बरदस्ती अपने अंदर आप कितनी हवा लेकर जा सकते हैं। मतलब आप कोई बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क कर रहे हैं, भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, ठीक है, या कोई ऐसा सख्त काम कर रहे हैं जिसकी वजह से आपको सांस लेने की ज़्यादा से ज़्यादा सांस लेने की ज़रूरत है, तो आप कितनी सांस जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा फोर्सफुली अपने अंदर लेकर जा रहे हैं, उसको कहा जाता है इंस्पायरेशन रिजर्व वॉल्यूम। इसी तरह से द एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम ERV is the amount of air that can be pushed out of the lungs upon forced expiration। जिस तरह से हमने इंस्पायरेशन का कहा, वैसे ही जब कोई काम कर रहे होते हैं, कोई एक्टिविटी परफॉर्म कर रहे होते हैं, कोई हार्ड वर्क कर रहे होते हैं, तो आप कितनी जो है हवा अपने लंग्स से बाहर निकाल सकते हैं, उसको एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कहा जाता है। ठीक हो गया। माइन्यूट वेंटिलेशन इज़ द टोटल वॉल्यूम ऑफ एयर एंटरिंग द लंग्स इन अ मिनट, यानी कि 1 मिनट के अंदर जो है कितनी हवा आपके लंग्स के अंदर जा सकती है। ये नॉर्मल है, रेस्ट पर है। द नॉर्मल रेस्पिरेटरी रेट फॉर एन एडल्ट एट रेस्ट इज़ 12 to 18 ब्रीथ्स पर मिनट, यानी कि नॉर्मल जो रेस्पिरेटरी रेट होता है ना, वो 12 से 18 जो है ब्रीथ्स, सांसें, यानी कि 1 मिनट के अंदर आप 12 से 18 बार जो है वो सांस ले सकते हैं एक एडल्ट पर्सन एक नॉर्मल रेस्ट के दौरान। ठीक हो गया। इफ़ वी कंसिडर 12 ब्रीथ्स पर मिनट, अगर हम कंसिडर कर लेते हैं कि मिसाल के तौर पर एक इंसान 1 मिनट के अंदर 12 दफ़ा सांस ले रहा है, तो इसका माइन्यूट वेंटिलेशन हम क्या निकालेंगे? पहले हम लिखेंगे टाइडल वॉल्यूम। टाइडल वॉल्यूम कितना था हमारा? 0.5 लीटर। ठीक हो गया। इसको मल्टीप्लाई करेंगे 12 के साथ, यानी कि 12 के साथ मल्टीप्लाई करके 6 लीटर। द एवरेज माइन्यूट वेंटिलेशन इज 6 लीटर्स पर मिनट, यानी कि 1 मिनट के अंदर जो है आपका जो वेंटिलेशन है, जो सांस लेने का अमल है, उसमें कितने लीटर्स आप लोग कंज्यूम कर रहे होते हैं हवा के, वो होते हैं 6 लीटर। ठीक हो गया जी। रेस्पिरेटरी सिस्टम ड्यूरिंग एक्सरसाइज। ड्यूरिंग एक्सरसाइज 2 ऑफ द इम्पॉर्टेंट ऑर्गन्स ऑफ द बॉडी कम इनटू एक्शन, यानी कि 2 बॉडी पार्ट्स होते हैं वो हमारे हरकत कर रहे होते हैं या काम कर रहे होते हैं जब हम एक्सरसाइज कर रहे होते हैं। द हार्ट एंड द लंग्स, के हमारा दिल और हमारे लंग्स, हमारे फेफड़े। ठीक हो गया। द लंग्स ब्रिंग ऑक्सीजन इनटू द बॉडी एंड रिमूव कार्बन डाइऑक्साइड, के हमारी बॉडी के अंदर वो ऑक्सीजन लेकर आती है और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर खारिज करता है। द हार्ट पम्प्स द ऑक्सीजन टू द मसल्स दैट आर डूइंग द एक्सरसाइज, तो ज़ाहिर है जब लंग्स के अंदर खून वो आता है, ऑक्सीजन आता है, तो वो आगे ब्लड में मिक्स होता है, तो ब्लड के कौन पंप करता है? हमारा हार्ट, दिल पंप कर रहा है ना। ठीक है। तो दिल के ज़रिए उस ब्लड को, उस ऑक्सीजनेटेड ब्लड को जो है उन मसल्स की तरफ पहुंचाया जाता है जिनके ज़रिए हम लोग एक्सरसाइज कर रहे होते हैं। व्हेन यू एक्सरसाइज योर मसल्स वर्क हार्डर, योर बॉडी यूजेज मोर ऑक्सीजन एंड प्रोड्यूस मोर कार्बन डाइऑक्साइड। तो जाहिर है जब आप कोई सख्त काम कर रहे होते हैं, जब आप एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, तो उस टाइम आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत होती है ऑक्सीजन की, और आपकी जो बॉडी है वो ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस कर रही होती है। टू कोप विद दिस एक्स्ट्रा डिमांड योर ब्रीथिंग हैज़ टू इंक्रीज। तो ये जो एक एक्स्ट्रा डिमांड होती है, मतलब नॉर्मल तो हम लोग वैसे होते हैं, लेकिन जब एक हार्ड वर्क कर रहे होते हैं, एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, सख्त काम कर रहे होते हैं, उस टाइम हमें इस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत होती है कि हम ऑक्सीजन ज़्यादा अंदर ले जाएं और कार्बन डाइऑक्साइड को ज़्यादा बाहर खारिज करें। तो इसके लिए जो है हमारी जो ब्रीथिंग का लेवल होता है उसको इंक्रीज़ करना पड़ता है। दिस हैज़ द इफेक्ट ऑफ टेकिंग मोर ऑक्सीजन इनटू द बॉडी एंड रिमूविंग मोर कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन अंदर ले जाने की ज़रूरत है और ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो खारिज करने की ज़रूरत है। ब्रीथिंग रेट एट रेस्ट 12 ब्रीथ्स पर मिनट, ड्यूरिंग एक्सरसाइज 30 ब्रीथ्स पर मिनट। तो ब्रीथिंग रेट रेस्ट पर जो है आराम करते वक्त 12 होती हैं, 12 दफ़ा आप सांस लेते हैं 1 मिनट के अंदर, लेकिन जब आप एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, कोई हार्ड एक्टिविटी कर रहे होते हैं, उस टाइम आपकी कितनी होती हैं? 1 मिनट के अंदर आप 30 मरतबा जो है सांस ले रहे होते हैं। टाइडल वॉल्यूम एट रेस्ट 0.5 लीटर्स, ड्यूरिंग एक्सरसाइज 3 लीटर। तो टाइडल वॉल्यूम रेस्ट पर 0.5 लीटर्स है और जब आप एक्सरसाइज कर रहे होते हैं उस टाइम 3 लीटर्स हो जाता है। माइन्यूट वेंटिलेशन एट रेस्ट इट इज़ 6 लीटर पर मिनट, ठीक है, और ड्यूरिंग एक्सरसाइज 90 लीटर्स पर मिनट हो जाता है। तो ये आप लोगों ने याद रखने हैं रेस्ट और एक्सरसाइज का। इट इज़ नॉर्मल टू गेट ब्रीथलेस ड्यूरिंग एक्सरसाइज, यानी कि अक्सर आप लोग देखा होगा कि जब हम लोग एक्सरसाइज कर रहे होते हैं या हार्ड एक्टिविटी कर रहे होते हैं तो उस टाइम हमारा सांस उखड़ रहा होता है। तो ये एक नॉर्मल सी बात होती है क्योंकि उस टाइम हमारी लंग्स जो है वो एक नॉर्मल रेंज से बहुत ज़्यादा काम कर रही होती हैं। However, regular exercise can increase the strength and function of your muscles
मेकिंग दैम मोर एफिशिएंट, यानी कि आपकी जो एक्सरसाइज होती है, अगर आप एक्सरसाइज करते रहते हैं रेगुलरली तो उसकी वजह से आपकी एक तो स्ट्रेंथ में इंक्रीमेंट होता है, दूसरा आपके मसल्स ज़्यादा काम करते हैं, ठीक है, और जो आप लोगों का सांस लेने के कमल होता है वो भी बेहतर हो जाता है, ठीक है। इससे क्या होता है, आपकी स्ट्रेंथ होती है और आपके मसल्स जो हैं वो बहुत ही अच्छे तरीके से मज़ीद काम कर सकते हैं। तो उस टाइम जो है हाँ, आप लोगों के ये जो सांस उखड़ने वाला एक मसला है ना वो ख़त्म हो जाता है अगर आप मुसलसल एक्सरसाइज करते रहें तो। योर मसल्स विल रिक्वायर लेस ऑक्सीजन टू मूव, तो उस टाइम जो है आप लोगों की जो जब एक्सरसाइज करते रहेंगे तो आपके मसल्स को इतनी ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दिस विल इमीडिएटली रिड्यूस द अमाउंट ऑफ एयर यू विल नीड टू ब्रीथ इन एंड आउट फॉर एन गिवन एक्सरसाइज। मतलब वही बात है कि जब आप एक्सरसाइज करते रहेंगे तो आप लोगों को ये इशू नहीं होगा, आप ब्रीथलेस नहीं होंगे, आप आराम से जो है अपना सांस जो है वो लेते रहेंगे। वाई डू आई यॉन, जी मुझे जमाई क्यों आती है, तो जमाई के पीछे क्या एक हिस्ट्री है ये आज हम पढ़ते हैं। When you are sleepy or drowsy, the lungs do not take enough oxygen from the air, कि जब आप नींद में होते हैं या आप बेहोशी की हालत में होते हैं तो आपके जो लंग्स होते हैं, फेफड़े जो होते हैं वो जितनी मिकदार उसको चाहिए हवा की उतनी वो बाहर से नहीं ले रहे होते, ठीक है। दिस कॉजेज अ शॉर्टेज ऑफ ऑक्सीजन इन आवर बॉडीज़, तो इसकी वजह से जो है जब ऑक्सीजन ज़ाहिर अंदर नहीं जाएगी तो शॉर्टेज ऑफ ऑक्सीजन हो जाएगा हमारे जिस्म के अंदर। द ब्रेन सेंसेस दिस शॉर्टेज ऑफ ऑक्सीजन एंड सेंड अ मैसेज दैट काज यू टू टेक अ डीप लॉन्ग ब्रीथ, तो ये हमारा ब्रेन जो है वो उस टाइम क्लिक करता है कि जी ऑक्सीजन बहुत कम हो गई है, आप इसको पूरा करें। तो उस टाइम जो है हम लोग डीप लॉन्ग ब्रीथ लेते हैं, जिसको हम अपनी ज़बान में यॉनिंग या फिर इसको जमाई कहते हैं, ठीक है। जब हमारी अंदर की जो है ऑक्सीजन कम होती है तो उस टाइम जो है हम लोग जमाई लेते हैं। तो ये कुदरती बात होती है कि जब एक बंदा जमाई ले रहा होता है तो पता नहीं ये अल्लाह की तरफ से है ये क्या है, तो दूसरे बंदे को भी जमाई आ जाती है। ये आप लोगों ने एक्सपेरिमेंट करना है, किसी के सामने आप लोगों ने जानबूझ के जमाई लेनी है तो देखना है कि दूसरे बंदे को आती है कि नहीं आती। मैंने तो जितना नोट किया है कि एक बंदे को आए तो दूसरे को कुदरती आ जाती है। वाई डू आई स्नीज, जी मुझे छींक क्यों आती है। स्नीजिंग इज़ लाइक अ कफ इन द अपर ब्रीथिंग पैसेज, तो जिस तरह हमें खांसी लगती है वैसे ही हमारे ऊपर वाला जो हिस्सा होता है ना उसके अंदर यूँ समझें कि खांसी लगी हुई है। ये भी स्नीजिंग भी खांसी की तरह ही होती है, अच्छू अच्छू लगी हुई होती है, स्पेशली जब ज़ुकाम लगता है। इट इज़ द बॉडीज़ वे ऑफ रिमूविंग एन इरिटेंट फ्रॉम द सेंसिटिव म्यूकस मेम्ब्रेन ऑफ द नोज़, तो जी हमारे नाक के अंदर जो इरिटेशन होती है, ठीक है, किसी न किसी चीज़ की वजह से एलर्जी वगैरह होती है, ये कुछ ऐसा होता है, तो उस चीज़ को रिमूव करने के लिए जो है वो ये आप लोगों की स्नीजिंग होती है। मैनी थिंग्स कैन इरिटेट द म्यूकस मेम्ब्रेन, म्यूकस मेम्ब्रेन वही जो मैंने आपको कहा था कि गीला पानी नुमा मादा हमारे नाक में मौजूद होता है। डस्ट, पोलन, पेपर और इवन अ कोल्ड ब्लास्ट ऑफ एयर आर जस्ट सम ऑफ द मैनी थिंग्स दैट मे काज यू टू स्नीज, जी तो जैसे कि डस्ट हो गई, अक्सर लोगों को डस्ट एलर्जी होती है, नहीं तो वैसे भी डस्ट धूल वगैरह थोड़ी सी उड़े तो वो हमें छींक आ जाती है, ठीक है। इसके अलावा पोलन, अक्सर लोगों को होता है फूल से एलर्जी होती है, ठीक है, तो जब आप लोग खुशबू लेते हैं फूल की तो उसके अंदर बिल्कुल छोटे छोटे माइन्यूट से जो हैं वो पोलन होते हैं उसके अंदर जो हमारे नाक में चले जाते हैं, जिसकी वजह से हमें छींक आ जाती है। पेपर, मिर्चें जो होती हैं, लाल मिर्च या कोई भी मसाला जो है वो जब उड़ता है तो कैसे हमें छींकें आने लग जाती है। अगर आपको कभी नहीं आई तो आज एक्सपेरिमेंट करना है, वैसे करना नहीं है, ये बहुत ही नुकसानदेह हो सकता है, तो ख्याल करना, वैसे मैं मजाक कर रही थी। अच्छा जी, कोल्ड ब्लास्ट, तो जब सर्दियों में अक्सर ऐसा होता है कि आप लोगों को ज़ुकाम लगा हुआ है, थोड़ी सी ठंडी हवा चली है, जी छींकें शुरू हो गई हैं। अक्सर लोग नाक के ऊपर कपड़ा रखते हैं कि हमें छींकें ना आए, तो ये कुछ एक चीज़ें जो होती हैं वो आपको इरिटेट कर सकती हैं, जिसकी वजह से आप लोग स्नीज़ करते हैं। वट काज हिकअप्स, जी हिचकियों के बारे में आज पढ़ लेते हैं कि हिचकियाँ क्यों आती हैं। हिकअप्स आर द सडन मूवमेंट्स ऑफ द डायफ्रेम, जो हमारा डायफ्रेम होता है जो कि गुंबद नमा हम शक्ल पीछे पढ़ चुके हैं, तो उसका जो अचानक मूवमेंट स्टार्ट हो जाती है उसको हिकअप्स कहते हैं, उसको हिचकियाँ कहती हैं, ठीक है। इट इज़ इनवॉलंटरी, यू हैव नो कंट्रोल ओवर हिकअप्स एज यू वेल नो, तो जी जाहिर है हमारे हिकअप्स के ऊपर, हमारे हिचकियों के ऊपर कोई कंट्रोल नहीं होता। देर आर मैनी causes of hiccups, the diaphragm may get irritated, you may have eaten too fast, or maybe some substance in the blood could even have brought on the hiccups, तो इसके बहुत सारी वजूहत हैं जिसमें से जैसा कि आप लोगों को
डायफ्राम के अंदर कोई इरिटेशन सी हो गई है जैसे नाक के अंदर होती है, या फिर जो है आप लोगों ने खाना इतने जल्दी खा लिया, इतने तेज़ी से खा लिया कि उसकी वजह से आपको हिकअप्स, ज़्यादा जल्दी खाने से भी हिकअप्स आ जाते हैं, हिचकियाँ लग जाती हैं। और इसके अलावा जो है हो सकता है आपके खून के अंदर कोई ऐसा मादा हो जो आप लोगों को हिचकियाँ प्रोड्यूस कर रहा हो। ठीक है, तो ये हमारा जो है आज का टॉपिक है। ओके जी, टेक केयर, फ़ी अमानिल्लाह।